कबूतर ने बचाई 180 से भी अधिक लोगों की जान। जानेंगे सब, बस आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। वर्ल्ड वॉर में अमेरिका ने 500 से भी अधिक पंछियों को संदेश पहुंचाने की ट्रेनिंग दी। उसमें से एक जेरेमी नामक मादा कबूतर था जो बहुत से मैसेज सही जगह पहुंचा चुका था। एक मिशन के दौरान उसे गोली लगी और उसे दिखाई देना बंद हो गया। उसके बाद भी उसने 40 किलोमीटर दूर जो उसे मैसेज दिया गया था उसने पहुंचाया और उस मैसेज की वजह से 180 से भी अधिक सिपाहियों की जान बचाई जा सकी।